Myself, Professor Ashok M. Jain. In this lecture of network analysis, I am going to start the new chapter, that is the transients in RLC circuit. We'll discuss what will happen, what is the transient condition, what is the steady state condition, what is the response in case of RL circuit, RC circuit, RLC circuit, what is the initial condition, what is the behavior that at the time of t equal to infinite, that is the final condition, etc. So in this lecture number one, I am going to talk about the introduction of this transients in RLC circuit. Okay, so here, first of all, what do you mean by steady state condition and what do you mean by transient period? Okay, and what do you understand by the transient response of the network? So, what is a steady state condition? If you see, suppose I have given this condition like that. If you draw the response time versus the say, current through a particular branch or voltage across a particular branch or potential of voltage of particular node. So, suppose it is like this. So you can see here the current through a particular branch or node voltage are not changing with the respect with change of the time. Here, from here onwards, voltage is nearly constant or it is a constant. So this is called as transient steady state condition. This is the time reaches to infinite. Right, so but initially you can see in this, just you are changing the voltage, supply voltage, you are connecting the source, you are removing the source, or you are changing the any one element or two elements. So response will change with the change of time. So this part is called as transient part. Our initial part is called as transient part and later on wala part jo hai baad wala part usko kya bolte hain steady state part. Okay, so see here, this is the time response. Time ke sath change hone wala response ko kya bolenge hum, time response. Okay, a network in which branch current or node voltages are not changing with respect to time is called as steady state. You can see here, बाद वाला पार्ट में टाइम चेंज हो रहा है बट वोल्टेज और करंट इज नॉट चेंजिंग, इट इज नियरली कांस्टेंट. इसको क्या बोलेंगे, स्टेडी स्टेट कंडीशन. क्लियर? व्हेन ए नेटवर्क इज स्विच्ड ऑन, सपोज आई हैव गिवन दिस सर्किट, दिस इज द सोर्स, दिस इज द स्विच, ओके, एंड दिस इज द आर एंड एल. सो जैसे आप स्विच करेंगे, ऑन करेंगे, तो कैसा रिस्पॉन्स आएगा, इट इज लाइक दैट. मैं यहां ड्रा करता हूं, आई एम गोइंग टू ड्रा इट. दिस इज द टाइम वर्सेस करंट. ओके, इट इज लाइक दैट. करंट विल कंटिन्यूअसली इंक्रीज और इट विल बिकम कांस्टेंट. सो दिस पार्ट क्या है, ये पार्ट क्या है, ट्रांजिएंट पार्ट, इनिशियल पार्ट, बिकॉज योर मैग्नीट्यूड ऑफ करंट इज चेंजिंग. बाद वाले पार्ट में मैग्नीट्यूड ऑफ करंट कॉन्स्टेंट, इसको क्या बोलेंगे स्टेडी स्टेट पार्ट. राइट, सो दिस पार्ट इज कॉल्ड एज ट्रांजिएंट पार्ट. और दिस पार्ट इज कॉल्ड एज स्टेडी स्टेट पार्ट, बाद वाला पार्ट. ओके, सो व्हेन ए नेटवर्क इज स्विच्ड फ्रॉम वन कंडीशन टू अनदर बाय चेंजिंग द अप्लाइड वोल्टेज और बाय चेंजिंग वन ऑफ द सर्किट एलिमेंट ड्यूरिंग ए पीरियड ऑफ टाइम द ब्रांच करंट एंड वोल्टेज चेंजेस, दिस टाइम इंटरवल इज कॉल्ड एज ट्रांजिएंट पीरियड. सो इज इट क्लियर? तो हम क्या कर रहे हैं, स्विच ऑन कर रहे हैं या स्विच ऑफ कर रहे हैं, या यू आर चेंजिंग वन एलिमेंट आर यू आर कनेक्टिंग द सोर्स. सो यू आर कनेक्टिंग द सोर्स आर यू आर रिमूविंग द सोर्स, मीन्स कंडीशन इज चेंजिंग. सो इनिशियल पार्ट वैल्यू विल चेंज, वैल्यू ऑफ करेंट आर वोल्टेज विल चेंज, एंड बाद वाले पार्ट में वैल्यू ऑफ करेंट आर वोल्टेज विल बिकम कॉन्स्टेंट. इनिशियल पार्ट इज कॉल्ड एज क्या बोलेंगे इसको, ट्रांजिएंट पीरियड. ओके, द रिस्पॉन्स ऑफ द आउटपुट ऑफ द नेटवर्क ड्यूरिंग ट्रांजिशन पीरियड, during this period
called as transient response. This is called as transient response of the network. The response of the output of the network during transition period, this period. Clear? इसको क्या बोलेंगे? Transient response. और बाद वाले response को क्या बोलेंगे? Steady state response. Okay? So I'm rubbing it. Now, you can see this solution. Suppose we have an equation is there, a linear network at equilibrium. This equation is described the linear equation at equilibrium. You can write the equation. You can write the KVL. You can write the KCL. So you will get the equation. Let us, this is the equation we have. Okay, so it is ordinary linear differential equation with constant coefficients. Clear? So the general form is this: a0 d raised to n I by dt raised to n plus a1 d raised to n minus 1 by dt raised to n minus 1 I plus dash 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 equal to vt. You can say write like this: a0 d raised to n dy by dt ko kya bolte hain? dy by dt. You can write capital T. Okay, so a0 d raised to n plus a1 d raised to n minus 1 plus dash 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 kya aayega? an aur bahar kya aayega? Common I equal to vt. So you can write like this equation or this, both are same, because in place of d by dt we will write capital D. So a raised to d raised to n plus a1 d raised to n minus 1 plus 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 an into I common liya. Sab jagah I aa raha hai. Okay, vt. So here vt is called as, this is vt is called as forcing function. Vt is called as forcing function. Clear? And I is the independent variable. Yahan jo I hai na, it is called as independent variable, independent function. a0, a1, an, these are called as coefficients. These are called as coefficients. The solution of the equation is called as response. If you find the solution, you can use the classical theory for finding the current, or you can use the Laplace transform for finding the equation. Okay, so for the solution of the equation is called as response. The solution of the equation is called as response, current response or voltage response. Okay, now I have used the word, this is ordinary linear differential equations. What is the meaning of ordinary? Okay, so what is the meaning of ordinary? Ordinary means what? There is only one independent variable. There is only one independent variable. Yeah, you can see in this equation only one variable is there, I. Agar ek hi variable hai, only one, isko kya bolenge? Ordinary equation. Clear? अगर इसका मतलब है अगर एक वेरिएबल है तो will it require the partial differentiation? No, it will not require. अगर दो वेरिएबल होते I and V या X and Y, so it will require the partial differentiation. You know, you have studied in mathematics partial differentiation. अगर दो वेरिएबल है X and Y, so we have to differentiate in terms of X, we have to differentiate in terms of Y. So partial differentiation is required. But only one variable है, so no partial differentiation is required. उसको क्या बोलेंगे हम? Ordinary differential equation. Linear means what? यहाँ पर word use किया linear. Linear means what? No need of, okay, linear differential equation means what? Clear? All terms of I are present. देखो यहाँ पर क्या है? A raised to d raised to n. उसके बाद क्या आएगा? D raised to n minus 1. उसके बाद क्या आएगा? D raised to n minus 2. उसके बाद क्या आएगा? D raised to n minus 3 plus dash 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 d raised to 0, that is 1. All terms of present, all terms of d is present. इसको क्या बोलेंगे हम? Linear. इसका मतलब है एक भी coefficient a0, a1, a2, a3 ऐसा है, अगर एक coefficient absent हो जाए, suppose a1 absent हो जाए, अगर a1 0 हो जाए, if this is 0, what will happen?
ये टर्म जीरो हो जाएगी, ये टर्म एब्सेंट हो जाएगी. दिस इज जीरो सो दिस टर्म विल बी एब्सेंट. सो एनी वन टर्म इज एब्सेंट उसको क्या बोलेंगे हम, नॉन लीनियर इक्वेशन. बट यहाँ सबकी सब प्रेजेंट है, सबके सब प्रेजेंट है, सब टर्म्स आर ऑल टर्म्स आर प्रेजेंट, उसको क्या बोलेंगे हम, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. क्लियर? नाउ हियर यू कैन सी द VT इज देयर, इसको क्या बोलते हैं, फोर्सिंग फंक्शन. दिस VT इज देयर कॉल्ड एज फोर्सिंग फंक्शन. इफ इट इज एब्सेंट, इसका मतलब यहाँ इक्वल टू क्या है, इफ इट इज जीरो मीन्स VT इज एब्सेंट इक्वल टू सम इक्वेशन इक्वल टू जीरो, इसको क्या बोलेंगे हम, होमोजीनियस इक्वेशन. अगर यहाँ पर है, इफ इट इज प्रेजेंट, इसको क्या बोलेंगे, नॉन होमोजीनियस. सो इक्वेशन में भी ऑर्डिनरी लीनियर होमोजीनियस इक्वेशन और ऑर्डिनरी लीनियर नॉन होमोजीनियस इक्वेशन, इट डिपेंड्स. क्लियर? ओके, सो दीज आर द बेसिक टर्म्स वी मस्ट नो अबाउट द डिफरेंशियल इक्वेशन. ओके, सो इफ इट इज प्रेजेंट इट इज नॉन होमोजीनियस, इफ इट इज एब्सेंट इट इज होमोजीनियस. अभी यहाँ पर ऑर्डर कौन सा कहलाएगा, नेटवर्क इक्वेशन सेकेंड ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर, थर्ड ऑर्डर से. क्लियर? इट डिपेंड्स ऑन द हाइएस्ट पावर ऑफ डी, दैट इज एन है तो दिस इज द nth ऑर्डर. यहाँ स्क्वायर होता तो सेकेंड ऑर्डर, यहाँ कुछ नहीं होता, डी आई बाई डी टी मतलब एन कितना है, वन, इसको क्या बोलेंगे हम, फर्स्ट ऑर्डर. ओके, सो इक्वेशन में भी फर्स्ट ऑर्डर, इक्वेशन में भी सेकेंड ऑर्डर, लाइक दैट मे बी nth ऑर्डर. ओके, आई एम रबिंग इट. ओके, नेक्स्ट, रिस्पॉन्स ऑफ वोल्टेज एंड करेंट इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्किट. रिस्पॉन्स ऑफ द वोल्टेज एंड करेंट इन डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सर्किट. सो यू हैव ए एलिमेंट्स, मे बी रजिस्टेंस, मे बी इंडक्टेंस, मे बी कैपेसिटेंस, वी हैव टू सी द रिस्पॉन्स. सो इन केस ऑफ रजिस्टेंस ओके, सो व्हाट विल हैपन, वी इक्वल टू क्या होता है, वी इक्वल टू आई आर, ओम्स लॉ, वी इक्वल टू आई आर. सो आई इक्वल टू व्हाट, वी बाई आर. सो दिस इज द वोल्टेज सोर्स, दिस इज द सोर्स, सॉरी स्विच, and here resistance is there, right, and voltage across here is VD. So when you connect, current will flow, and if you increase the change it, but V will always be constant. So this is the VI curve. Yeah, you are changing the, say, voltage, time ke saath voltage change kar rahe, but current will be always constant, like that. क्लियर? सो यू कैन से हियर, आपने इसको क्लोज किया, क्या होगा, सडनली व्हाट इज हैपनिंग, करंट विल चेंज. तो इन केस ऑफ रेजिस्टेंस रिस्पांस कैसा है, इंस्टेंट, दिस इज इंस्टेंटेनियसली, रिस्पांस इज इंस्टेंट. सो इन केस ऑफ रेजिस्टेंस इट इज नॉट ए एनर्जी स्टोरिंग डिवाइस, इट इज अ एनर्जी कंज्यूमिंग डिवाइस. सो जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे, करंट विल फ्लो, राइट, करंट विल फ्लो, तो करंट विल चेंज इंस्टेंटली. जैसे ही आप स्विच ऑन करते हैं, करंट विल बिकम सम वैल्यू, मे बी 0 एम्पियर था, इट विल बिकम 5 एम्पियर, इट मे बिकम 2 एम्पियर, वट एवर देयर. ओके, सिमिलरली टर्मिनल वोल्टेज विल आल्सो बी चेंज इंस्टेंटली. तो इसको क्या बोलेंगे, इन केस ऑफ रेजिस्टेंस द इंस्टेंट विल बी इंस्टेंटेनियस. ओके, तो इसका मतलब है आर विल एक्ट एज आर, रेजिस्टेंस विल एक्ट एज रेजिस्टेंस. क्लियर? व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आई, पहले स्विच ओपन था तो करंट कितना था, जीरो. एट टी इक्वल टू जीरो यू आर ऑपरेटिंग क्लोजिंग द स्विच, एट पर्टिकुलर टाइम आई एम यूजिंग द टी इक्वल टू जीरो. जैसे ही क्लोज करेंगे, सडनली वोल्टेज विल इंक्रीज, सडनली करंट विल इंक्रीज. ओके, इसको बोलेंगे इंस्टेंटेनियसली रिस्पॉन्स विल बी लाइक दैट. ओके, नेक्स्ट, इन केस ऑफ आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द इंडक्टेंस. So next slide, in case of RL circuit, what is the response? In case of RL circuit, rise in current. Why the rise in current? Please be careful. Rise in current because we are, pehle switch was open.
सोर्स था कि नहीं था, सोर्स वाज नॉट देयर, स्विच वाज ओपन तो सोर्स वाज नॉट देयर, तो करंट कितना था, जीरो. बट एट टी इक्वल टू जीरो, आई एम गोइंग टू यूज द वर्ड टी इक्वल टू जीरो, आई एम क्लोजिंग द स्विच. जिस इंस्टेंट पे आप क्लोज कर रहे हो उसको क्या बोलेंगे, टी इक्वल टू जीरो. जैसे ही क्लोज करेंगे तो करंट विल स्टार्ट, सर्किट विल, सोर्स विल कम इन पिक्चर. यस, करंट विल फ्लो एंड करंट विल फ्लो एंड करंट विल इंक्रीज. तो करंट विल नॉट इंक्रीज सडनली, स्लोली स्लोली करंट विल इंक्रीज लाइक दैट. Why slowly? Why not instantly? It is because of inductor is present. In case of inductor, it is a energy storage device. It is a energy storage device. It stores energy in terms of करंट. इट स्टोर द एनर्जी इन टर्म्स ऑफ करंट. कैसे एनर्जी स्टोर क्या होता है, इक्वल टू व्हाट, 1/2 LI2. यू हैव स्टडीड इन बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, एनर्जी स्टोर्ड इज 1/2 LI2. इसका मतलब इट स्टोर्स द एनर्जी इन टर्म्स ऑफ करंट. व्हाट इज द एनर्जी स्टोर्ड, 1/2 LI2. इट इज स्टोरिंग द एनर्जी इन टर्म्स ऑफ करंट. क्लियर? सो दिस इंडक्टर इज प्रेजेंट, सो इट स्टोर्स द एनर्जी इन टर्म्स ऑफ करंट. एंड जिस चीज को स्टोर करता है उसको अपोज भी करेगा. स्टोर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इट विल स्टोर द एनर्जी इन टर्म्स ऑफ करंट. सो इट अपोज द चेंज ऑफ करंट. तो चेंज ऑफ करंट को अपोज करेगा तो क्या होगा, इट विल नॉट इंक्रीज द करंट इंस्टेंटली, इट विल स्लोली स्लोली इंक्रीज द करंट. क्लियर? एंड फाइनली इट विल बिकम कॉन्स्टेंट. व्हाई, व्हाट इज द रीजन, ऐसा क्यों हो रहा है भाई? बिकॉज जब आपका सोर्स लगाएंगे तो करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा, करंट चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? यस, स्लोली स्लोली इंक्रीज हो रहा है. तो करंट, दिस विल बिकम, दिस इज कॉल्ड करंट कैरिंग कॉइल. सो दिस कॉल्ड करंट कैरिंग कॉइल. करंट चेंज, करंट कैरिंग कॉइल विल प्रोड्यूस अ फ्लक्स. करंट चेंज होगा तो फ्लक्स विल ऑल्सो भी चेंज. और फ्लक्स चेंज होगा तो अकॉर्डिंग टू फैराडेज लॉ, EMF इंड्यूस NdΦ/dt. यू नो यू हैव स्टडीड इन बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग. सो EMF, बिकॉज फ्लक्स चेंज हो रहा है तो EMF विल बी इंड्यूस. एंड दिस EMF अकॉर्डिंग टू लेंजेज लॉ दिस EMF अपोजेज द कॉज. इज इट क्लियर? सो दिस EMF विल अपोज द कॉज अकॉर्डिंग टू लेंजेज लॉ. क्या है कॉज? इंक्रीज ऑफ द करंट. क्लियर ना? इंक्रीज ऑफ द करंट, क्योंकि आपने क्लोज किया ना, तो इंक्रीज अपोज करेगा. मतलब क्या करेगा? इट विल अलाउ टू इंक्रीज द करंट स्लोली, एकदम से सडनली नहीं होगा. सो धीरे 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 करंट इंक्रीज होगा एंड फाइनली फाइनली क्या हो जाएगा, इट विल बिकम कॉन्स्टेंट. व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम वैल्यू? सो दिस पार्ट को क्या बोलेंगे हम, ट्रांजिएंट पार्ट. राइट? इनिशियल पार्ट को क्या बोलेंगे, क्योंकि करंट चेंज हो रहा है. और यहाँ पर करंट क्या हो जाएगा, कॉन्स्टेंट हो गया, उसको क्या बोलेंगे, स्टेडी स्टेट पार्ट. सो दो पार्ट होते हैं, ट्रांजिएंट पार्ट एंड स्टेडी स्टेट पार्ट. राइट? ओके. एंड यू विल गेट द एक्सप्रेशन ऑफ करंट I इक्वल टू V/R इन ब्रैकेट 1 - e^-r/lt. और L/R होता है यहाँ पर, L/R इसको क्या बोलते हैं, टाइम कॉन्स्टेंट टाउ. L/R इज नोन एज टाइम कॉन्स्टेंट टाउ. आई एम गोइंग टू ड्राइव दिस फार्मूला ऑल्सो इन द नेक्स्ट प्रेजेंटेशन. जस्ट आई एम गिविंग द आइडिया. ओके, सो आई एम अज्यूमिंग वी नो इट. क्लियर? सो अच्छा, इसमें इक्वल टू, आई इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, I इक्वल टू V/R अगर उसको ओपन करेंगे, माइनस V/R e^-, ये t है, और L/R क्या होता है, tau. सो यहाँ L/R, सो यहाँ R/L है, तो क्या हो जाएगा, ये डिनोमिनेटर में आएगा tau. सो आई गॉट दिस एक्सप्रेशन, I इक्वल टू V/R इंटू 1 - V/R इंटू दिस. सो यू कैन से यहाँ टाइम चेंज हो रहा है. टाइम चेंज होगा तो ये टर्म चेंज होगी कि नहीं? तो ये टर्म क्या बता रही है, ट्रांजिएंट पार्ट. सेकंड टर्म क्या है, ट्रांजिएंट पार्ट. और ये फर्स्ट टर्म क्या है, V/R. V क्या है, कांस्टेंट है. R क्या है, होता है ऑलवेज कांस्टेंट. सो फर्स्ट टर्म इज कांस्टेंट, इसको क्या बोलेंगे हम, स्टेडी स्टेट पार्ट. ओके, सो जो स्टेडी स्टेट पार्ट, जो पहला वाला पार्ट है वो स्टेडी स्टेट पार्ट है, और दूसरा वाला पार्ट क्या है, ट्रांजिएंट पार्ट.
Now just see here. अभी whether this will increase or decrease you can see here at t equal to 0 यहाँ put करो t equal to 0 put t equal to 0 when you put e raised to 0 is 1 right ना so I equal to क्या होता है just I equal to I'm going to take I equal to what v by r at t equal to 0 minus v by r e raised to 0 e raised to 0 क्या होता है 1 this is equal to 1 so क्या आएगा v by r माइनस वी बाई आर इक्वल टू जीरो राइट दिस इज जीरो एट टी इक्वल टू जीरो टी इक्वल टू इनफाइनाइट पे क्या होगा टी इक्वल टू बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है तो ये तो वी आई कितना रहेगा वी बाई आर और ये सेकंड पार्ट ट्रांजिएंट पार्ट क्या हो जाएगा माइनस वी बाई आर ई रेस टू माइनस इनफाइनाइट ई रेस टू इनफाइनाइट होता है जीरो दिस विल बिकम जीरो तो क्या बचेगा I इक्वल टू क्या बचेगा V बाई आर माइनस जीरो इज V बाई आर सो फाइनल पार्ट क्या है V बाई आर ओके सो प्लीज बी केयरफुल अबाउट इट इन केस ऑफ RL सर्किट व्हेन यू क्लोज द स्विच करंट विल इंक्रीज क्लियर व्हाट इज द एक्सप्रेशन ऑफ द करंट दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ करंट L बाई आर क्या होता है L बाई आर होता है टाउ क्लियर सो यू विल गेट दिस एक्सप्रेशन V बाई आर इन ब्रैकेट 1 माइनस e रेज़ टू माइनस t बाई टाउ ओके हियर द बाद वाला पार्ट ये क्या है ट्रांजिएंट पार्ट और इनिशियल पार्ट क्या है स्टेडी स्टेट पार्ट दिस इज कॉल्ड एज राइज इन करंट दिस इज कॉल्ड एज राइज इन करंट ओके नाउ सेकंड आई एम गोइंग टू डिस्कस द डीके इन करंट आई एम रबिंग इट डीके इन करंट ओके डिके इन करंट मतलब क्या है डिके कब करंट कब कब होगा जब सोर्स निकल जाए अगर सोर्स है तो वोल्टेज करंट बढ़ेगा सोर्स निकल गया तो करंट विल डिक्रीज सो प्लीज सी हियर यहाँ पर क्या लिखा है ये सोर्स स्विच था ना वो यहाँ था पहले अर्लियर इट वाज हियर तो सोर्स वाज देयर राइट करंट वाज फ्लोइंग इन दिस वे ऐसा करंट फ्लो हो रहा है राइट इन दिस वे थ्रू दिस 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 एंड इंडक्टर भी इज देयर इंडक्टर है तो क्या होगा करंट इंक्रीज होगा कहां तक आएगा आई एम अज्यूमिंग दिस स्विच वाज इन पोजीशन ए फॉर ए लॉन्ग टाइम में क्या हो जाएगा कौन सी कंडीशन आ जाएगी स्टेडी स्टेट कंडीशन राइट ना कोई कई घंटों से स्विच इस पोजीशन में था तो स्टेडी स्टेट कंडीशन आ गई व्हाट वाज द करंट वी बाई आर नाउ एट टी इक्वल टू जीरो आई एम मूविंग द स्विच फ्रॉम ए टू बी A to B पे जब आएंगे तो सर्किट में सोर्स है कि नहीं है नहीं है सोर्स निकल जाएगा सर्किट ऐसा हो जाएगा लाइक दैट इतना सर्किट हो जाएगा सो विल इट सप्लाई द करंट यस इट विल सप्लाई द करंट क्यों बिकॉज ऑफ एलिमेंट वाज इंडक्टर इज देयर इंडक्टर ने क्या स्टोर किया एनर्जी इन टर्म्स ऑफ व्हाट इन टर्म्स ऑफ करंट सो जब इसने अगर एनर्जी स्टोर करके रखी इन टर्म्स ऑफ करंट इट विल सप्लाई द करंट फॉर सम टाइम क्लियर सो दिस इज कॉल्ड ए स्पेसिव एलिमेंट दिस इज कॉल्ड ए स्पेसिव सर्किट राइट सोर्स नहीं है फिर भी करंट फ्लो होगा सो इट इज ए पेसिव सर्किट एंड अच्छा अभी क्या होगा करंट बढ़ेगा कि कम होगा अब सोर्स नहीं है तो करंट पहले कितना स्टोर करके रखा था वी बाई आर अभी क्या होगा धीरे धीरे करंट जो स्टोर करके रखा था वो खत्म होता जाएगा ओके तो दिस करंट विल नॉट इन डिक्रीज सडनली इट विल डिक्रीज स्लोली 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 एंड फाइनली इट विल बिकम जीरो फाइनली इट विल बिकम जीरो व्हाई इट इज डिक्रीजिंग स्लोली व्हाई नॉट इंस्टेंटली बिकॉज इंडक्टर इज देयर इन द सर्किट इंडक्टर अपोज द चेंज ऑफ क्वांटिटी विच इज टू बी स्टोर्ड क्या स्टोर करता है करंट इट अपोज द चेंज ऑफ करंट सो अपोज करेगा तो क्या होगा धीरे धीरे करंट को कम करेगा सडनली कम नहीं होगा और वी नो करंट कम होगा तो क्या होगा फ्लक्स कम होगा करंट कैरिंग कॉइल विल प्रोड्यूस अ फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ विल बी इंड्यूस एंड अकॉर्डिंग टू लेंजेस लॉ इट अपोजेस द कॉज करंट क्या है करंट कम कर रहा है ना तो उसको भी अपोज करेगा बढ़ने को भी अपोज था डिक्रीज होने को भी अपोज होगा अपोज करेगा मतलब क्या धीरे धीरे करंट कम होगा एक्सप्रेशन ऑफ आई इक्वल टू दिस वी बाई आर इन ब्रैकेट ई रेज टू माइनस आर बाई एल टी और एल बाई आर क्या होता है L by R क्या होता है tau time constant so I equal to क्या आएगा V by R e raised to minus t by tau
this is the expression I am getting. Put t equal to 0. Put t equal to 0. E raised to 0 is 1. E raised to 0 is, अगर t equal to 0 put करेंगे तो e raised to 0. E raised to 0 1 होता है. So I equal to क्या आएगा? V by R. At t equal to 0, V by R. At t equal to infinite, put t equal to infinite. E raised to infinite क्या होता है? E raised to minus infinite. 0. 0 into V by R, 0. So it will decrease. That is the expression of the current in case of rise in current, decay in current. In case of RL circuit. Okay, I'm rubbing it. Now one more case I'm going to talk, RC circuit. Okay. So what is happening? In case of RL circuit, it changes the current. It stores the energy in terms of current. Similarly, capacitor hai to kya store karta hai? It stores the energy in terms of voltage. Okay. It stores the energy in terms of voltage. So I am going to talk in case of RC circuit, rise in voltage. Rise in voltage means what? This is the circuit is there, R and C in series, right? And this is the switch open tha, kai ghanto se. Agar switch open tha to voltage across capacitor kya aayega? Vg, kitna aayega? 0 at t equal to 0. T equal to 0 पे कितना है? जब करंट ही 0 है, करंट 0 है तो वोल्टेज विल नॉट बी डेवलप्ड. लेकिन जैसे ही आप इस स्विच को क्लोज करेंगे एट टाइम t इक्वल टू 0, एट टाइम t इक्वल टू 0 आई एम क्लोजिंग द स्विच, सो करंट विल स्टार्ट फ्लोइंग. करंट फ्लो होगा तो कैपेसिटर विल स्टार्ट चार्जिंग. 1 वोल्ट, 2 वोल्ट, 3 वोल्ट, धीरे-धीरे बढ़ेगा. सो वोल्टेज विल इंक्रीज अप टू व्हाट? मैक्सिमम वोल्टेज कहां तक जाएगी? Vc इक्वल टू व्हाट? Vc equal to V, इसके ऊपर नहीं जाएगा. Supply voltage अगर 20 volt है, it will go up to 20 volt. Supply voltage अगर 10 volt है, it will go up to 10 volt. इसके ऊपर नहीं जाएगा. क्योंकि clear ना? So अगर ये 20 है, ये 20 हो गया, तो what is the current? Current equal to क्या होता? Potential difference 20 minus 20 upon R, कितना हो जाएगा? 0. So see here, initially current कितना था? I equal to what? 20 minus यहाँ का voltage कितना था? 0. 20 यहाँ का वोल्टेज 20 माइनस यहाँ का वोल्टेज 0 अपॉन आर. सो 20 अपॉन आर. आफ्टर सम टाइम आई इक्वल टू क्या हो जाएगा? 20 माइनस 1 अपॉन आर, 19 अपॉन आर. तो आफ्टर सम टाइम 20 माइनस 2 अपॉन आर एंड फाइनली 20 माइनस 20 अपॉन आर. इसका मतलब करंट विल डिक्रीज. सो व्हेन यू चार्ज द कैपेसिटर वोल्टेज विल इंक्रीज. Voltage across capacitor, voltage capacitor will be charged. So voltage across capacitor will increase, but current will decrease. Okay. So what is the expression of voltage? Vc equal to what? V in bracket 1 minus e raised to minus t by RC. And here time constant tau hota hai RC. Time constant tau equal to RC. We'll discuss this point. So Vc equal to kya ho jayega? Vc equal to V in bracket 1 minus e raised to minus t by tau. और करंट विल डिक्रीज. दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ करंट. आई इक्वल टू वी बाई आर होता है करंट. ई रेस टू माइनस टी बाई टाओ और वी बाई आर ई रेस टू माइनस टी बाई टाओ. दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ द वोल्टेज एंड दिस इज द एक्सप्रेशन ऑफ द करंट इन केस ऑफ आर सी सर्किट, राइज इन वोल्टेज. ओके. सो सेकेंड केस आई एम गोइंग टू टॉक decrease in voltage in case of RC series circuit, decrease in voltage. So main assume kar raha hu switch was in position 1 for a long time. Switch was in position 1 for a long time. Aisa tha, current was flowing in this way. Aur capacitor kya ho raha hai? Charge ho raha hai. Maximum capacitor kahan tak charge hoga? It will charge up to V only. Vc equal to V. Now at t equal to 0, I am moving the switch from 1 to 2. I am moving the switch from 1 to 2. 1 to 2 में आने के बाद सर्किट ऐसा हो जाएगा. टू पोजिशन यहाँ आ गई. इन दिस वे कैपेसिटर चार्ज है. इन दिस वे सो विल इट सप्लाई द करंट इन दिस डायरेक्शन? यस इट विल, बिकॉज ये पहले से 20 वोल्ट तक चार्ज हो गया है. Vc इक्वल टू से 20 वोल्ट फॉर एग्जाम्पल. ओके. सो अगर ये चार्ज हो गया है तो विल इट सप्लाई द करंट फॉर सम टाइम. सो कौन सा सर्किट कहलाएगा? ये पैसिव सर्किट. ओके. नाउ जैसे ये करंट फ्लो होगा,
So capacitor voltage will again increase or decrease? It will decrease. Source नहीं है, it will decrease. Clear? So धीरे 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 voltage will decrease and finally it will become zero. Capacitor will be discharged like a battery. बैटरी अगर आपने चार्ज करके रखी है और लोड लगाया तो क्या होगा, बैटरी का वोल्टेज बढ़ेगा कि कम होगा? जब डिस्चार्ज करेंगे तो इट विल डिक्रीज. सिमिलरली कैपेसिटर विल डिक्रीज टू फाइनली जीरो. सो वी सी इक्वल टू वी ई रेस टू माइनस टी बाई आर सी एंड टाउ इक्वल टू क्या होता है, आर सी. सो वी सी इक्वल टू व्हाट, वी इन ब्रैकेट ई रेस टू माइनस टी बाई टाउ, राइट. ओके, व्हाट अबाउट द करंट इन बोथ द केसेस, वेदर यू आर चार्जिंग द कैपेसिटर or whether you are discharging the capacitor, in both the cases current will decrease. Current will decrease. So यहाँ पर भी decrease हो रहा था, यहाँ भी decrease होगा. Expression will be same. क्यों decrease होगा? यहाँ का पहले voltage कितना था? 20. यहाँ का 0. I equal to क्या आएगा? 20 minus 0 upon R. थोड़ी देर के बाद I equal to क्या हो जाएगा? 20 की 18. 19 minus 0 upon R. ये चार्ज नहीं हो जाएगा, ये 20 के बदले में 19 हो जाएगा. फिर 18 माइनस 0 अपॉन आर, फाइनली कितना हो जाएगा वोल्टेज हियर, 0 माइनस 0 अपॉन आर. सो करंट विल कंटिन्यूअसली डिक्रीज. सो इन बोथ द केसेस, वेदर यू आर चार्जिंग द कैपेसिटर और यू आर डिस्चार्जिंग द कैपेसिटर, इन बोथ द केसेस करंट विल डिक्रीज, राइट. सो आई हैड डिस्कस्ड व्हाट इज हैपनिंग इन केस ऑफ प्योर आर, प्योर एल, प्योर सी, सॉरी इन केस ऑफ प्योर आर एंड आर एल सर्किट एंड आर सी सर्किट, एक्चुअली इन केस ऑफ एल एंड सी. ओके, सो चार्ज एंड डिस्चार्ज, आई हैव नॉट ड्राइव द फार्मूला, जस्ट आई हैव टेकन द हाउ टू ड्रा द वे फॉर्म्स, राइट. व्हाट इज द इक्वेशन, व्हाट इज द टाइम कॉन्स्टेंट. नाउ इन द नेक्स्ट प्रेजेंटेशन आई विल डिस्कस दिस प्योर आर एल सीरीज सर्किट. ओके, सो इन केस ऑफ रेजिस्टेंस वी नो it is a instantly quantity will change, but in case of RL, in case of RC circuit, quantity will not change instantly. Okay, so I'm going to stop here, and in the next presentation I will drive the rise in current in case of RL circuit, decay in current in case of RL circuit, and one numerical or two numerical based on that. Okay, so thank you very much for listening me carefully. Thank you.